अब बात करते हैं हिसिंग साउंड के बारे में। अब जैसे कि हमने देखा कि अगर कोई भी नाउन है, चाहे वो नाउन सिंगुलर हो या फिर वो नाउन प्लूरल हो, उसमें हम अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ करते हैं और इसके आगे रखते हैं हम पोजीशन। ऑलराइट, लेकिन हमें ये याद रखना है जो नाउन है, नाउन का जो साउंड हो उसमें एस साउंड नहीं आना चाहिए। अगर ये एस साउंड उसमें नहीं आता तो हम अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ उसमें सही मानते हैं। रिपीट, कोई भी नाउन हो, वो सिंगुलर हो प्लूरल हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, उसमें हम अपोस्ट्रोफे एस का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन वो तब करेंगे जब इस नाउन का जो साउंड है वो एस साउंड से नहीं आना चाहिए, तभी हम अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। चिल्ड्रन, क्लास। फाइन, तो यहाँ पर चिल्ड्रन इस नाउन को बोलने में एस साउंड नहीं आ रहा, इसीलिए हम यहाँ पर जो अपोस्ट्रोफे एस लगा रहे हैं वो बिल्कुल सही है। मैन, बैग, मैंस बैग, इस मैन में भी एस का साउंड नहीं है, मतलब हिसिंग साउंड नहीं है, तो यहाँ पर ये जो अपोस्ट्रोफे एस लग रहा है ये बिल्कुल सही है। बॉय, ड्रेस, बॉय, इसमें भी एस साउंड नहीं आ रहा, हिसिंग साउंड नहीं है, इसीलिए इधर ये जो एस है ये बिल्कुल सही है। लेकिन अगर हम यहाँ पर लिख दें पारस, अब ये पारस में ऑलरेडी एस का साउंड आ रहा है, तो हमें ये अपोस्ट्रोफे एस लगाने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। पारस कार लिख देते हैं, तो ये पारस जो है इस नाउन के अंदर ही एस का साउंड ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो इसके साथ में हमें अपोस्ट्रोफे एस नहीं लगाना। वहीं दूसरा नाम देखते हैं, तेजस। तेजस, अब इसमें हमें अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं करना क्योंकि इसमें एस का साउंड आ रहा है। तो यहाँ से एक बात हमें ये समझ में आ रही है कि किसी भी नाउन में हम जब अपोस्ट्रोफे एस लगा रहे हैं तो उस नाउन का साउंड हमें चेक कर लेना है कि उस नाउन में कहीं एस का साउंड तो नहीं है। अगर वो एस का साउंड नहीं है तो हम अपोस्ट्रोफे एस को लगा सकते हैं, लेकिन उस नाउन का साउंड एस साउंड से निकल रहा है तो उसमें हम अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं करेंगे। जैसे कि हम पारस या फिर तेजस, इसमें इस नाउन में एस का साउंड है, इसीलिए हम यहाँ पर अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं कर रहे। जबकि अगर हम यहाँ देखें चिल्ड्रन, तो इसका साउंड ना है लास्ट में, मैन इसका भी साउंड ना है, बॉय इसका साउंड या है, तो इसमें कहीं भी हमें चिल्ड्रन, मैन, बॉय में एस का साउंड नहीं दिखाई दे रहा और ना हमें ये सुनाई दे रहा है, इसीलिए इधर हमने अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ किया है। चिल्ड्रंस क्लास, मैंस बैग, बॉयज़ ड्रेस, ये सही है। लेकिन वहीं पारस और तेजस, इन दोनों नाउन को बोलने पर इसमें सा का साउंड आ रहा है, फाइन, एस का साउंड आ रहा है, इसी वजह से हम यहाँ पर अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं करेंगे। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर कोई भी नाउन जिसका साउंड एस साउंड है उसमें हिसिंग साउंड आ रहा है तो हम उसमें अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं करेंगे, तो फिर क्या करेंगे? अगर किसी भी नाउन के अंदर, चाहे वो नाउन सिंगुलर हो या फिर वो नाउन प्लूरल हो, उस नाउन के साथ में हमें एस साउंड देखने को मिल रहा है, एस साउंड आ रहा है, तो हमें उसके आगे, उस नाउन के आगे केवल कॉमा लगाना है, अपोस्ट्रोफे का साइन लगाना है, एस का यूज़ नहीं करना, राइट। और उसके आगे हम रख सकते हैं पोजीशन, पोजीशन। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आई कि अगर कोई नाउन है जिसमें एस का साउंड है, मतलब हिसिंग साउंड है, तो केवल और केवल हमें उस नाउन के लास्ट में कॉमा लगा देना है, एस को हटा देना है वहाँ से। जैसे कि हम इन्हीं एग्जाम्पल को लिख लें, पारस कार, पारस, अब इसमें ऑलरेडी एस का साउंड है तो हमें केवल लगा देना है यहाँ पर कॉमा, पारस कार। तेजस कार, तेजस, कॉमा लगा देना है और छोड़ देना है कार।
कभी कभार ऐसा भी होता है कि हम पोजीशन किसी प्लूरल नाउन का बता रहे हैं, चिल्ड्रन, इसमें एस लगाया है हमने और कार लिख दिया। लेकिन कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनका जब हम प्लूरल बनाते हैं तो उसमें एस लगाते हैं। इस ड्रेस है, यहाँ पर एक लड़के की ड्रेस है, लेकिन अगर यहाँ पर हम बॉय लिख दें और उसमें एस लगा दें, लड़कों की ड्रेस है तो बॉयज़ ड्रेस, इसमें अपोस्ट्रोफे एस तो नहीं आ सकता, इसीलिए हमें केवल अपोस्ट्रोफे का साइन लगा देना है पीछे, क्योंकि इसमें एस लग गया तो इसका साउंड हिसिंग हो गया, इसीलिए यहाँ पीछे एस लगाने की ज़रूरत नहीं है, केवल हमें कॉमा लगाना है। वहीं एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि पेन्स कलर, तो यहाँ अपोस्ट्रोफे एस नहीं लगाना, केवल कॉमा लगाना है। एक और एग्जांपल, टॉयज डिज़ाइन, तो यहाँ ऑलरेडी एस लगा हुआ है, एस का साउंड है, तो केवल और केवल कॉमा लगाना है, एस का यूज़ नहीं करना। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आई कि अगर कोई भी नाउन होता है, सिंगुलर प्लूरल कोई भी हो सकता है, अगर उसमें एस का साउंड नहीं आ रहा तो हम उसमें अपोस्ट्रोफे एस लगा देते हैं, लेकिन अगर एस का साउंड आ जाता है तो हम उसमें से पीछे से एस हटा देते हैं और केवल अपोस्ट्रोफे का साइन लगा देते हैं वहाँ पर। हम अपोस्ट्रोफे का साइन यहाँ पर जो लगा रहे हैं वो इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हम इस हिसिंग साउंड को अवॉइड कर सकें, टू अवॉइड हिसिंग साउंड, हिसिंग साउंड, इसको अवॉइड करने के लिए हम अपोस्ट्रोफे का साइन लगाएंगे, एस नहीं लगाएंगे पीछे। हिसिंग साउंड के ऊपर यहाँ पर कुछ हमारे पास में वर्ड्स दिए हुए हैं, तो हमें यहाँ पर ये देखना है कि अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ होगा या फिर केवल अपोस्ट्रोफे साइन का यूज़ करके हम छोड़ देंगे, एस का यूज़ नहीं करेंगे। तो हमारे सामने लिखा हुआ है कैंडिडेट्स लिस्ट, तो अब ये जो लिस्ट होती है वो किसी एक कैंडिडेट की तो नहीं बन सकती, जबकि यहाँ पर कैंडिडेट तो एक ही है, उस कैंडिडेट की लिस्ट। यहाँ अपोस्ट्रोफे का साइन जो लगा हुआ है अपोस्ट्रोफे एस, ये तो सही है, लेकिन एक कैंडिडेट की लिस्ट तो नहीं बनती, इसलिए ये हमारा गलत कंस्ट्रक्शन हो गया। कैंडिडेट्स लिस्ट, हाँ बहुत सारे कैंडिडेट्स की लिस्ट पॉसिबल है, लेकिन यहाँ पर हमें अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ नहीं करना क्योंकि कैंडिडेट्स है, एस का साउंड आ रहा है, तो केवल और केवल यहाँ कॉमा लगा देना है हमको और फिर ये सही हो गया। अब इधर तो क्लियर कट हमें दिख ही रहा है कि इसमें हिसिंग साउंड है, कैंडिडेट्स भी लिखा हुआ है और फिर ये अपोस्ट्रोफे का साइन भी यहाँ पर आ रहा है जो हमें नहीं चाहिए, अपोस्ट्रोफे एस आ रहा है जो हमें नहीं चाहिए, तो ये हमारा रॉन्ग हो गया। गर्ल्स हॉस्टल की बात करें, एक लड़की का तो कोई हॉस्टल होता ही नहीं है, इसीलिए हमारा ये भी यहाँ पर रॉन्ग हुआ। गर्ल्स हॉस्टल, यहाँ पर हिसिंग साउंड आ गया, इसी वजह से ये भी गलत हुआ। हाँ गर्ल्स हॉस्टल, यहाँ देख रहे हैं हम गर्ल्स एस साउंड है इधर और केवल अपोस्ट्रोफे का साइन लगा हुआ है इधर, एस नहीं है, इसका मतलब ये हमारा सही हुआ। वहीं दूसरी बात हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है कि अगर हमें ऐसे पजेसिव वर्ड्स देखने को मिल जाए, जैसे योर्स फेथफुली, ये क्या है, पजेसिव एडजेक्टिव होता है और ये एस भी हमारा पोजीशन बताने के लिए ही आ रहा है। तो इसमें हमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि अगर पजेसिव केस के प्रोनाउंस हमारे सामने दिए हुए हैं, जिसको हम बोलते हैं पजेसिव वर्ड्स, पजेसिव वर्ड्स कौन से होते हैं, लाइक माय, योर, आर, देयर्स, देयर, हिज, हर और इट्स। इनके साथ में हमें अपोस्ट्रोफे एस ये लगाना ही नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी हमें पोजीशन की ही जानकारी दे रहे हैं। तो जब हम पजेसिव वर्ड लगा ही रहे हैं तो फिर हमें इस अपोस्ट्रोफे एस को यहाँ पर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अपोस्ट्रोफे एस भी पोजीशन बताने का ही काम करता है और दूसरा ये जो पजेसिव वर्ड है ये भी हमें पोजीशन बता रहे हैं। ये वर्ड सुपरफ्लुअस ना हो, मतलब मोर देन रिक्वायर्ड ना हो, इसीलिए हमें इन दोनों में से कोई एक लगाना पड़ता है। तो यहाँ से हम ये समझ सकते हैं कि जब भी अगर कोई पजेसिव एडजेक्टिव आ जाए या फिर कोई भी पजेसिव वर्ड्स आ जाए, उसके साथ में हमें अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ कभी भी नहीं करना है। तो ये योर्स फेथफुली ये गलत हुआ, ये भी गलत हुआ, ये भी गलत हुआ। अब यहाँ पर हमें ये देखने को मिल रहा है
जो योर्स है, तो इधर तो हमें कहीं भी अपोस्ट्रोफे का कोई दूसरा ना तो साइन देखने को मिल रहा है, ना ही हमें अपोस्ट्रोफे एस देखने को मिल रहा है, तो ये सही हुआ। इन सभी में ये जो अपोस्ट्रोफे का साइन लगकर एस लिखा हुआ है या फिर नहीं लिखा हुआ, लेकिन अपोस्ट्रोफे का साइन है, तो ये सारे के सारे हमारे रॉन्ग हो गए। वहीं ये जो योर्स है, यहाँ कहीं भी हमें अपोस्ट्रोफे का नामो निशान देखने को नहीं मिल रहा, इसीलिए योर्स फेथफुली बिल्कुल सही है जो हम एप्लीकेशंस में लिखते हैं और लेटर में लिखते हैं। एक दो एग्जाम्पल भी ले सकते हैं हम, जैसे कि योर्स कॉन्फिडेंस इज गुड, राइट। पजेसिव वर्ड ऑलरेडी योर है, योर कॉन्फिडेंस, ये ऑलरेडी हमारा पोजीशन बता ही रहा है, तो इसे यूज़ करने की हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, देयर्स कार वॉज स्टोलन, राइट। तो ये देयर हमारा पजेसिव वर्ड ऑलरेडी है, तो इसके साथ में हमें अपोस्ट्रोफे एस नहीं लगाना, अपोस्ट्रोफे एस भी नहीं लगाना है हमें, और ना ही ये अपोस्ट्रोफे का साइन लगाना है। दोनों में से कुछ भी यूज़ नहीं करना जब पजेसिव वर्ड्स यूज़ हो रहे हों। तो ये था हिसिंग साउंड का कॉन्सेप्ट, जहाँ पर हम नाउन का साउंड देखते हैं, एस साउंड है तो केवल और केवल हमें अपोस्ट्रोफे का साइन लगा देना है, एस नहीं लगाना। और अगर नाउन में एस साउंड नहीं आ रहा तो हमें अपोस्ट्रोफे एस का यूज़ करके आगे पोजीशन बताना होता है। लेकिन अगर पजेसिव वर्ड है उसमें भी हमें अपोस्ट्रोफे का कोई भी कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं करना। पजेसिव वर्ड में माई, योर, अवर, देयर, हिज, इट्स, इनमें ना तो अपोस्ट्रोफे एस आएगा ना अपोस्ट्रोफे का साइन आएगा। तो अब हम एक छोटा सा डिफरेंस देखेंगे कि ये जो इट्स होता है और एक इट ये भी है जिसमें हमें ये अपोस्ट्रोफे एस जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, तो इसको हम किस तरीके से यूज़ करें, दैट्स व्हाट वी लुक एट इट। ये जो इट्स है ये एक पजेसिव वर्ड है जिसको हम पजेसिव एडजेक्टिव बोलते हैं, जो हमें पोजीशन बताने का काम करता है, राइट। अब क्योंकि ये इट्स हमें पोजीशन ही बता रहा है तो इसके आगे हमें नाउन देखने को मिलेगा, इसके आगे हम लगाते हैं नाउन। दिस बुक इज फेमस फॉर, यहाँ हमें इस इट्स का यूज़ करना है, इट्स कंटेंट। ये किताब इसके अंदर जो है कंटेंट्स उसके लिए फेमस है। तो इधर ये जो हम इट्स का यूज़ देख रहे हैं ये हमें बता रहा है क्या, पोजीशन। ऑलराइट, दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, द फैन इज रनिंग एट इट्स हाई स्पीड। पंखा उसकी स्पीड पर जितनी भी उसमें है उस पर चल रहा है। तो अब ये जो इट्स है ये हमें पोजीशन बता रहा है, फाइन। तो यहाँ पर हमें एक बात समझ में आई, ये जो इट्स है दिस, ये हमें पोजीशन बताने का काम करता है और इसके आगे हमें देखने को मिलता है क्या, नाउन। लेकिन ये जो इट्स है जहाँ पर हमें इट के साथ में या फर्स्ट ऑफ एस जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, तो बेसिकली ये हमें कॉन्ट्रैक्शन के बारे में बताता है, दैट टेल्स अस अबाउट द कॉन्ट्रैक्शन। अब कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है इसे समझते हैं। जब किसी सब्जेक्ट में जो वर्ब होती है, स्पेशली हेल्पिंग वर्ब, राइट, अगर वो जुड़ जाए, अगर वो सबमर्ज हो जाए, मतलब उसमें कनेक्ट हो जाए, तो बनता है हमारा कॉन्ट्रैक्शन। ऑलराइट, जैसे कि एग्जांपल देखें हम, इट इज़, राइट, इट वॉज और इट हैज़। अगर हमने इट सब्जेक्ट के साथ में, तीनों में जो इट है वो सब्जेक्ट है और इट के साथ में इज़, इट के साथ में वॉज
और इट के साथ में हैज़, इट वॉज और हैज़ ये हमारी क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। तो अगर इट इज़, इट वॉज और इट हैज़ को जब हम एक साथ में जोड़ देते हैं तो एक कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म बनता है, इसको हम बोलते हैं इट्स। तो इधर हमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि अगर हम इट में इज़ को, वॉज को या फिर हैज़ को जोड़ देते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो हमें इट्स मिलता है। तो इधर ये जो अपोस्ट्रोफी एस का सिंबल हमें दिख रहा है वो कोई पोजीशन नहीं बता रहा है हमें, ये बता रहा है हमें कॉन्ट्रैक्शन। इट इज़ माई ड्यूटी टू टीच यू, ये सेंटेंस हुआ, इट इज़ माई ड्यूटी टू टीच यू। अब इधर ये जो इट और इज़ है, इसको अगर हमने कॉन्ट्रैक्ट किया तो ये बन जाएगा इट्स। एक और एग्जांपल लेते हैं, ही इज़ माई फादर। फाइन। तो अब ये जो ही और इज़ है, इन दोनों को हमने कॉन्ट्रैक्ट किया तो ही, इस तरीके से हम लिखेंगे। लेकिन ये जो अपोस्ट्रोफी एस जो हमें दिखाई दे रहा है, ये हमें कोई पोजीशन नहीं बता रहा है, यहाँ पर ये हमें कॉन्ट्रैक्शन बता रहा है। मतलब सब्जेक्ट के साथ में अगर हम किसी हेल्पिंग वर्ब को जोड़ देते हैं तो वो कॉन्ट्रैक्शन होता है, ना कि पोजीशन। यहाँ पर हमारे सामने कॉन्ट्रैक्टेड एस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जिसमें हमें सब्जेक्ट के साथ में हेल्पिंग वर्ब दी हुई है, तो हम सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को जोड़कर कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म बनाकर देखते हैं। जैसे कि शी इज़, तो इसको अगर हमने कॉन्ट्रैक्ट किया तो शी, इसमें एस लगा दिया। इट इज़, तो इट इज़ का किया तो इट्स हो गया। ही इज़, तो ही इज़। शी हैज़, शी, हैज़ लगा दिया। ही हैज़, तो ही। शी वॉज, तो शी, कॉन्ट्रैक्टेड एस।